तो अब ये देखें ऑटोमेटिक कार वॉश जो है वो किस तरीके से होता है। ये टेस्ला को हम लोगों ने मशीन पे डालने के बाद इसको हमने जो है वो न्यूट्रल कर देना है। ये हमने न्यूट्रल कर दिया, ये न्यूट्रल हो गया। और अब जो है ये चल रहा है, ये चल रहा है। आगे ऑलरेडी एक कार जो है वो जा रही है, किया स्पोर्टेज। और ये हमारी गाड़ी जो है वो और हम लोग गाड़ी के अंदर ही बैठे रहेंगे। बड़ा मुस्कुराता हुआ आदमी स्कैन कर रहा है स्टिकर। तो निकल गई अपना मतलब। इंतहाई खूबसूरत आदमी मुस्कुराते हुए। वो कैसे धुल रही है वो आगे देखें। क्या हमेशा मसले। गाड़ी खुद ही जा रही है। अब ये खुद गाड़ी जा रही है क्योंकि गाड़ी जो है वो ये देखें न्यूट्रल में है, ये खुद जा रही है। ये सारा जो है वो सर्फ लग गया है, साइडों से पहुंच रही है, छत पे भी। छत क्योंकि इसकी शीशे की है तो साफ नजर आ रहा है। ये खराब है, ये वाला ब्रश खराब है। हवा बहुत तेज आ रही है इसको सुखाने के लिए। इन पाइपों में से ऊपर की पाइप, अब जब वो ग्रीन होगी तो हम यहाँ से निकल जाएंगे। अब ये ड्राई हो गई गाड़ी, यानी जो गनें लगी हुई हैं ये ड्रायर्स हैं। टोटल 4 मिनट और 30 सेकंड में गाड़ी वॉश, किसी को उतरने की ज़रूरत नहीं। और ये ग्रीन लाइट पे हम लोग यहाँ से गियर लगा के निकल जाएंगे। हो गई ग्रीन, 4.25 मिनट में डन। वैक्यूम करेंगे। वैक्यूम यार अब चलते हैं। नहीं कर रहे।